हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि सब लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने घरों में व्यस्त होंगे। तो भाई देखिए हमारे यहाँ पे ये हमारा ऋतिक भाई आ चुका है। ऋतिक भाई आ चुका है। अब ये स्कूल जाने लगा है कपिल के साथ। अरे कपिल, क्या कर रहे हो भैया? ये कपिल अपने देखिए भैया बहुत एकदम मस्त मगन है। पढ़ाई लिखाई नहीं तो भैया पढ़ने लिखने में बहुत अंग्रेजी करता है और भैया पढ़ता नहीं है। और ऋतिक हमारा भैया ऋतिक रोज स्कूल जाता है। अब इसको ABCD भी आने लगी है ना, ABCD आने लगी है ना। है हाँ आता है कितना कितना आता है पूरा। तो भैया भाई अभी ये शर्मा रहा है। ये अभी स्कूल, आज इसकी छुट्टी है तो आज ये स्कूल नहीं गया है भाई। और उसके बाद में फिर भैया अभी ये सब लोग देखो ऐसे पर ऐसे लग रहा बारातें आए हैं भैया। और ये देखिए भैया इधर ये हम डीजे मंगवाए रहे हैं, लेकिन डीजे तो साला गवा भी आए, डीजे खराब हो गया, डीजे नहीं बज रहा, डीजे में कोई दम नहीं है, डीजे हो चुका एकदम पीजे, डीजे में साला पता नहीं क्या होगा। अब भैया कपिल इधर आओ भैया, ये कह रहा हमारी ड्यूटी न जाए। देखो कैसे गुस्सान है। कहाँ के लिए ना जाए ड्यूटी? किस लिए? आए? क्या हुई आज? बारिश हुई तो हम ड्यूटी न जाए। वाह भैया वाह। हाँ भैया हो जो आज बारिश है तो भैया ड्यूटी ही न जाए भैया। इनके काम है। देखो पूरा दिन यही वीडियो देखा था, पूरा दिन यही वीडियो सब देखा था। ये देखो यही तो काम है तुम्हारे। ही ज्यादा भैया बहुत बहुत अंग्रेजी करा भाई। चलो जी हटो, चलो भैया ठीक है। फिर मिलते हैं किसी अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, गुड नाइट, सी यू।